आई ना हम आई जेसीबी भरती मट्टी और रोड बनाई थी तो वहाँ बहुत अब काम करने पड़े। चलो भाई भाई सदर तहसील में एक जगदीशपुरा रोड से होकर जो जाती है वो 30 फुट रोड कट गई है और पानी का बहुत तेज़ है। वहाँ पर एसडीएम तहसीलदार चले गए हैं और वहाँ का निरीक्षण करने के उपरांत अगर लगता है तो उनको सुरक्षित स्थान पर पहुँचाया जाएगा और जो नुकसान हुआ है फसल का या किसी अन्य वो जो भी अनुबंध सहायता है शासनादेश के तहत उसके तहत उनको सहायता उपलब्ध करेगी। सर जलभराव की क्या स्थिति है जिले में? चूँकि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है तो जलभराव की स्थिति उत्पन्न हो गई तो हमने फिलहाल शहर में तो ईओ साहबान से भी कह दिया है कि वो पानी निकालने वाली जो पंपिंग मशीन होती है उसको लगा के पानी को निकालें जिससे लोगों को आने जाने में दिक्कत ना हो। और जहाँ तक जो गांव में जलभराव हो रहा है वहाँ पर भी सीडीओ साहब के माध्यम से और डीडीओ साहब के माध्यम से अनुरोध किया कि वहाँ पर भी पंपिंग मशीन लगाकर और पानी को निकाल कर कम से कम इतना रास्ता कर दें कि लोग आ जा सकें आराम से।